myself, Manoj Kumar Sharma. I'm your chemistry mentor. Students, I welcome you all in Hagar Pashala. Our today's topic is aldehydes, ketones and carboxylic acids of class 12th. Students, it's lecture 4th. And students, today's subtopics are oxidation reactions of aldehydes and ketones, halogenation reactions of aldehydes and ketones, then reactions with the alkalis, then electrophilic substitution reactions of aldehydes and ketones, and then uses of aldehydes and ketones. बच्चों आज सब ये सब reactions हम करेंगे और इस topic के साथ आज जो physical और chemical properties हम कर रहे थे बेटा aldehydes और ketones की वो खत्म हो जाएगा. और बेटा इसके साथ ही अगर कोई प्रॉब्लम है आपकी या कोई क्वेरी है देन यू कैन राइट मी. माय ईमेल आईडी इज गिवन ओवर हियर एंड हियर इज माय व्हाट्सएप नंबर. यू कैन व्हाट्सएप मी योर प्रॉब्लम्स. नाउ सिंस फर्स्ट इज ऑक्सीडेशन रिएक्शंस. बच्चों आपके एल्डिहाइड्स और केटोन्स दे कैन अंडरगो द ऑक्सीडेशन रिएक्शंस. बट जो आपके एल्डिहाइड्स हैं बेटा दे कैन इजिली अंडरगो द ऑक्सीडेशन रिएक्शंस एज कंपेयर टू द कीटोन्स. अभी हम यहां करेंगे कि एल्डिहाइड्स ऑक्सीडेशन रिएक्शन इजिली क्यों दे सकते हैं बेटा, क्योंकि एल्डिहाइड्स की जब ऑक्सीडेशन होगी तो उसमें कोई कार्बन कार्बन क्लीवेज की जरूरत नहीं पड़ती बेटा, जबकि इन केस ऑफ योर ketones of cleavage of the carbon carbon bond. That's why oxidation of the aldehydes that can be easily done, whereas oxidation of the ketones cannot be easily done beta, and we need strong oxidizing agent for the oxidation of the ketones, whereas jo aapke aldehydes hain they can be easily oxidized by using mild oxidizing agent. यही चीजें हम in oxidation reaction में discuss करेंगे बेटा. So let's start. So पहला है बेटा oxidation of aldehydes. जैसे मैंने पहले कहा बेटा कि जो aldehydes हैं they can be easily oxidized to the carboxylic acids. और जो carboxylic acid बनेंगे उनमें आपके same number of carbon atoms रहेंगे जितने आपके aldehyde में हैं. Let's say, this is a aldehyde RC11OH. Now here, let's say if I'm doing this oxidation, what will happen? This will give us RC11OH. Always remember, beta, aldehyde jab bhi oxidize hoga, that will give you this carboxylic acid. Aur beta, ye aldehydes hain, they are oxidized to the carboxylic acids by the mild oxidizing agents. और ये mild oxidizing agents कौन से हैं? These are Tollens reagent, beta, Fallings solution, or you can say Fallings reagent, and then Benedict's solution, or you can say Benedict's reagent. ये क्या है बेटा आपके? These are your mild oxidizing agent. Now, beta, first of all, we have to use the Tollens reagent as the oxidizing agent. So, beta, this is the reduction of the Tollens reagent. First of all, Tollens reagent hai kya? Beta, ek ammonical solution hai silver nitrate ka. Aur isko hum kaise banate hain? That is prepared by adding ammonium hydroxide solution to the silver nitrate. और जब बेटा जो आपके silver oxide के जो precipitates बनते हैं और ammonium hydroxide हम तब तक add करते जाएंगे जब तक आपके जो silver oxide के जो precipitates हैं ये बेटा dissolve ना हो जाएं, तब तक हम ammonium hydroxide solution को
ऐड करते रहेंगे. लेट्स से दिस वाज सिल्वर नाइट्रेट हियर विच इज कॉस्टली बेटा. दिस वाज अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये क्या देगा हमें? दैट विल गिव यू द ग्रे प्रेसिपिटेट्स ऑफ सिल्वर ऑक्साइड एंड देन अमोनियम नाइट्रेट. एंड अमोनियम नाइट्रेट इज गेटिंग फॉर्म्ड ओवर हियर एंड वॉटर इज ऑल्सो गेटिंग फॉर्म्ड हियर एज द बाय प्रोडक्ट. अब बेटा ये बन गए यहां ग्रे प्रेसिपिटेट्स. अब हमने इसमें इस अमोनियम हाइड्रोक्साइड को तब तक ऐड करना है बेटा जब तक ये आपके जो प्रेसिपिटेट्स हैं ये डिसॉल्व ना हो जाएं. जब ये डिसॉल्व होंगे तो व्हाट दे विल गिव अस, दे विल गिव अस दिस डायअमाइन सिल्वर वन हाइड्रोक्साइड. क्या देगा ये? डायअमाइन सिल्वर वन हाइड्रोक्साइड इट विल गिव अस एंड दैट इज नथिंग बट इट्स योर टॉलरेंस रिएजेंट. और आपका वाटर जो है दैट विल बी योर बाय प्रोडक्ट. अब बेटा यही टॉलरेंस रिएजेंट हम यूज करेंगे जस्ट टू ऑक्सीडाइज योर दिस एल्डिहाइड. एंड ऑलवेज रिमेंबर ये टॉलरेंस रिएजेंट जो दैट इज अ बीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, बीक ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट है बेटा ये. और ये सिर्फ एल्डिहाइड्स को ही ऑक्सीडाइज कर सकता है. दिस कैन नॉट ऑक्सीडाइज योर कीटोन बेटा. नाउ जब हम टॉलरेंस रिएजेंट एल्डिहाइड में ऐड करेंगे बेटा और इसको हीट करेंगे इन अल्कलाइन मीडियम, देन व्हाट दे विल गिव अस, दे विल गिव अस द ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट ऑफ योर दिस एल्डिहाइड हैविंग द सेम नंबर ऑफ कार्बन एटम्स बेटा. सो दैट इज ऑल, दिस इज गिविंग यू सम कार्बोक्सिलेट आयन ओवर हियर. और दिस सिल्वर जहां इस कॉम्प्लेक्स में बेटा टॉलरेंस रेंज में जो सिल्वर की ऑक्सीडेशन स्टेट है दैट इज ऑफ प्लस वन. इफ इट इज ऑफ प्लस वन यू नो देन इट विल गिव अस दिस सिल्वर. मींस हियर सिल्वर पॉजिटिव इज गोइंग टू द सिल्वर दैट इज ऑफ जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट इज देयर ऑफ दिस सिल्वर बिकॉज इट्स एन एलिमेंटल स्टेट. तो इसके जो प्रेसिपिटेशन हो जाएगी बेटा मीन्स दैट विल बी डिपॉजिटेड ऑन द वॉल्स ऑफ द vessel in which you are carrying the reaction beta. Let's say you are carrying this reaction in the test tube. So beta, this silver will be deposited on the wall of the test tube. And your ammonia will be evolved as the byproduct. And water will be also formed here beta. Aur beta, ye jo aapka yahan silver jo aapka deposit hoga on the wall of the test tube, that will shine like a mirror. That's why this is your silver mirror test for the aldehydes beta. Because only aldehydes will give you this test beta. Because aldehydes can be oxidized by your this tolerance reagent. That's why this is a silver mirror test for the aldehydes beta. Or here the reduction of tolerance reagent is taking place. Hope students this was clear. और दूसरा बेटा आपकी ये एल्डिहाइड चाहे एलिफैटिक है चाहे aromatic है, they can both be oxidized by the tolerance reagent. Now बेटा next is reduction of the phthalic solution. और कौन करेगा? Again aldehydes. लेकिन पहले ये फैलिंग सॉल्यूशन है क्या बेटा? फैलिंग सॉल्यूशन जो है दैट इज एन अल्कलाइन सॉल्यूशन ऑफ कॉपर सल्फेट कंटेनिंग रोजल सॉल्ट. एंड ये रोजल सॉल्ट क्या है? दैट इज सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट. और बेटा एक्चुअली जो फैलिंग सॉल्यूशन है दैट इज अ मिक्सचर ऑफ योर टू सॉल्यूशंस, वन इज ऑफ फैलिंग ए एंड अदर इज फैलिंग बी. Now, this phthalic A is nothing, but it's an aqueous solution of copper sulfate. And then phthalic B is the alkaline solution of sodium potassium tartrate beta, that is said to be a Rosel salt. Sometimes this question is asked in your competitive exam, ki Rosel salt kya hai? So that is a sodium potassium tartrate. So beta, hum जब आपका फैलिंग सॉल्यूशन बनाएंगे सो आपका जो फैलिंग बी है उसको हम ऐड करेंगे फैलिंग ए में बेटा.
और ये तब तक ऐड करते जाएंगे जब तक बेटा आपके जो आपके ब्लू प्रेसिपिटेट्स हैं कॉपर टू हाइड्रोक्साइड के जो बनेंगे बेटा, जब तक वो डिसॉल्व ही हो जाते तब तक हम फैलिंग बी को ऐड करते जाएंगे फैलिंग ए में, और वो क्या देगा, डीप ब्लू सॉल्यूशन दे देगा बेटा। नाउ जब आपका ये एलिफेटिक एल्डिहाइड के साथ जब हम इस फैलिंग सॉल्यूशन को बेटा हीट करेंगे तो आपका जो फैलिंग सॉल्यूशन है बेटा दैट विल बी रिड्यूस्ड एंड इट विल गिव यू द रेड प्रेसिपिटेट्स ऑफ द कॉपर वन ऑक्साइड बेटा, दैट इज ओ सी यू टू ओ के प्रेसिपिटेट्स बन जाएंगे। नाउ लेट्स सी हाउ द रिएक्शन विल टेक प्लेस, दिस ओ एल्डिहाइड। नाउ कॉपर सल्फेट क्या देगा आपके कॉपर टू पॉजिटिव आयंस बेटा, लेट्स से कॉपर टू पॉजिटिव आयन इन द एल्केलाइन मीडियम इज दे क्लियर, ये क्या देगा आपको, दैट विल गिव अपॉन हीटिंग योर कार्बोक्सिलेटाइन जिसमें सेम नंबर ऑफ कार्बन एटम्स होंगे जितने आपके इस एल्डिहाइड में है। अब बच्चों साथ में ही जो आपका कॉपर टू पॉजिटिव है दैट विल बी रिड्यूस टू योर कॉपर वन ऑक्साइड, ये क्या देगा, प्रेसिपिटेट्स दे देगा इसके कॉपर टू ऑक्साइड के, और इसका कलर क्या रहेगा, रेड कलर। सो रेड कलर प्रेसिपिटेट्स जब बनेंगे इट मींस योर दिस एल्डिहाइड इज ऑक्सीडाइज्ड टू द कार्बोक्सिलिक एसिड और इनसे कार्बोक्सिलेट आयंस एंड योर वॉटर विल बी बाय प्रोडक्ट। ये जो आपका फैलिंग सॉल्यूशन है दैट कैन रिड्यूस ओनली द एलिफेटिक एल्डिहाइड्स बट कैन नॉट रिड्यूस द एरोमेटिक एल्डिहाइड्स। सो बेटा नाउ रिडक्शन बाय बेनेडिक्ट सॉल्यूशन ये सेम वैसे ही है जिस तरह आपका फैलिंग सॉल्यूशन से आपने रिडक्शन की बेटा एल्डिहाइड्स की, रिएक्शन इज सेम, द डिफरेंस इन द is in the composition of the solution only. So now this Benedict solution beta jaise wahan kya tha beta, that was the jo aapka phthalic solution that was the combination of your aqueous solution of your copper sulfate and sodium potassium tartrate ka combination tha, jabki aapka jo Benedict solution hai beta that is again an alkaline solution of your copper 2 positive ion complex with the citrate ion. So beta ये क्या है, वहां सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट था यहां सिट्रेट है। सो और क्या है बेटा, अगेन वही एक्वस कॉपर सल्फेट इज देयर। सो बेटा जब आपका ये जो आपका एल्केलाइन सॉल्यूशन है बेटा कॉपर टू पॉजिटिव आयन का विच इज कॉम्प्लेक्स विद द सिट्रेट आयन एंड दैट इज व्हाट, बेनेडिक्ट्स सॉल्यूशन। जब आपका इसको हम हीट करेंगे बेटा एल्डिहाइड के साथ So, ये क्या होगा, जो आपके ये कॉपर टू पॉजिटिव आयन है इस सॉल्यूशन में दे विल बी रिड्यूस्ड टू द अगेन कॉपर वन ऑक्साइड, और वो भी क्या देगा बेटा इन अल्कलाइन मीडियम दैट विल गिव यू द कार्बोक्सिलेट आयंस हैविंग द सेम नंबर ऑफ कार्बन एटम्स एज आर प्रेजेंट इन दिस एल्डिहाइड बेटा, और साथ में ये क्या देगा आपको, प्रेसिपिटेट्स दे देगा किसके, कॉपर वन ऑक्साइड के, दैट इज अ क्यूप्रस ऑक्साइड, और ये क्या है, रेड कलर है इसका बेटा, रेड कलर प्रेसिपिटेट्स जब बन गए इट मींस योर दिस एल्डिहाइड इज ऑक्सीडाइज्ड टू द कार्बोक्सिलेट आयन। सो बेटा और आपका बाय प्रोडक्ट अगेन सेम रहेगा दैट इज अ वाटर अगेन ओवर हियर। सो बेटा दैट रिएक्शन इज सेम एज दैट ऑफ योर फॉलिंग सॉल्यूशन। सो बेटा अभी जो हमने किए टॉलेंस रेजेंट और आपके दिस फैलिंग सॉल्यूशन एंड देन योर बेनेडिक्ट सॉल्यूशन, ये तीनों क्या हैं, दीज आर द टेस्ट फॉर द एल्डिहाइड्स बिकॉज ओनली एल्डिहाइड्स विल बी ऑक्सीडाइज्ड बाय दीज रीजेंट्स टू द कार्बोक्सिलेटाइन्स, इट मींस ये जो आपके रीजेंट्स हैं दे आर रिड्यूस्ड। तभी मैंने जो टॉपिक्स लिखे हैं बेटा हमने यहां, तो रिडक्शन ऑफ द टॉलेंस रेजेंट, रिडक्शन ऑफ द फैलिंग सॉल्यूशन एंड देन द रिडक्शन ऑफ द बेनेडिक्ट्स सॉल्यूशन बेटा। सो
Next is beta oxidation of the ketones. ना बेटा, जैसे पहले ही मैंने कहा था शुरू में मैंने आपको कहा कि आपके जो ऑक्सीडेशन है केटोन्स की, दैट इज अ टफ जॉब. वी हैव टू यूज द क्या स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लाइक नाइट्रिक एसिड इज देयर, और यू कैन से सोडियम पोटेशियम इज नॉट लाइक कंसेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड इज देयर, एंड पोटेशियम डाइक्रोमेट इज देयर, दैट मे बी एल्कलाइन और एसिडिक बेटा, एंड योर पोटेशियम परमैंगनेट इज देयर, विच आर योर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. दे कैन बी यूज to oxidize these ketones because this involve the cleavage of your carbon-carbon bond. Now, beta, और जैसे शुरू में ही बेटा हमने लिखा है कि जो आपका ketone है that do not contain any hydrogen atom attached to the carbonyl group beta. क्योंकि carbonyl group के साथ आपके ketones में क्या है? Alkyl groups हैं बेटा, या फिर aryl groups होंगे. This why we cannot oxidize these ketones by mild oxidizing agent, but they can be oxidized by the strong oxidizing agents. क्यों? क्योंकि इसमें भाई cleavage होना है किसका? Carbon carbon bond का. So जैसा मैंने पहले कहा बेटा कि जो ketones है cannot be oxidized by the big oxidizing agents like Tollens reagent, Fallings reagent बेटा, and your Benedict's solution. इनको थोड़ा reagents के नाम याद रखने हैं बेटा कि ये क्या हैं. They are asked sometimes in the competitive exam and in the board exam also. They are asked बेटा. अब तो हम इन reagents को use कर सकते हैं बेटा just to distinguish aldehydes and ketones. Aldehydes को ketones हम distinguish कर सकते हैं using your these reagents बेटा. ना बेटा, ऑक्सीडेशन विद द स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जैसे नाइट्रिक एसिड हम ले लेते हैं बेटा. जो आपके कीटोन्स हैं, जैसे कि पहले भी कहा बेटा कि कीटोन्स दे कैन बी ऑक्सीडाइज बाय यूजिंग द स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स. लेट्स से आपके ये जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं बेटा, ये क्या है? नाइट्रिक एसिड है, KNO4 इन एसिडिक मीडियम बेटा, then your dichromate in your acidic medium. और ये acidic medium क्या है? That is your, और ये acidic medium क्या है बेटा? That is your this sulfuric acid. अब बेटा, let's take some reaction. Let's say this is a one of the ketone, that is 1, 2, 3, 4, 5 carbon atoms are there. Then these are your 5 carbon atoms बेटा here. So this is 2 pentanone. Yeah, you can say pentan to one. अब बेटा जब इसकी ऑक्सीडेशन होगी, किसी भी कीटोन की जब ऑक्सीडेशन होगी, तो बेटा जितने कार्बन एटम्स आपके कीटोन में हैं, उतने कार्बन एटम वाला कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं बनेगा, क्योंकि यहां क्लीवेज होगा किसका? कार्बन कार्बन का. लेट्स से जब हम इसको ऑक्सीडाइज कर रहे हैं बेटा HNO3 के साथ, क्लियर? लेट्स से क्लीवेज इज टेकिंग प्लेस ओवर हियर, जो इस कार्बन कार्बन का क्लीवेज हो रहा है. सो आपका जो यहां प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा? लेट्स से दिस वो क्लीवेज ए, इस देख ले, यहां इस क्लीवेज की भी पॉसिबिलिटी है बेटा, और यहां इस क्लीवेज की भी पॉसिबिलिटी है. अब मान ले ये क्लीवेज हो रहा है, तो आपका प्रोडक्ट क्या होंगे बेटा? लेट्स से कंसेंट्रेट नाइट्रिक एसिड के साथ हम इसको क्या कर रहे हैं? ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, और आपका प्रोडक्ट क्या होगा? इसकी जब ऑक्सीडेशन होगी, तो ये एक साइड आपके दो कार्बन एटम्स रह गए बेटा. So it's a CH3COOH, that is a ethanoic acid it is going to give you. और दूसरी साइड कितने हैं कार्बन एटम्स? 3 हैं. So that will give you this propanoic acid. So जब आपका ये क्लीवेज हो रहा, तो आपको बेटा ये दो कार्बोक्सिलिक एसिड मिल रहे हैं, जिसमें एक क्या है? इथेनोइक एसिड है, और दूसरा क्या है? प्रोपेनोइक एसिड है. और बेटा मान है ये क्लीवेज नहीं होता है, और क्लीवेज कौन सा होता है? ये वाला. Let's say this is B cleavage. अब बेटा यहां एक कार्बन है, और इस साइड आपके कितने कार्बन है? 1, 2, 3, 4. तो सिंपल, यू नो, एक कार्बन है, तो इट विल गिव यू दिस मेथेनोइक एसिड बेटा, एंड अदर इज अ 1, 2, 3, 4, दैट इज अ बुटेनोइक एसिड दैट आई हैव रिटन ओवर हियर. यू नो दिस इज अ बुटेनोइक एसिड, एंड अदर इज अ मेथेनोइक एसिड दैट इज हैविंग अ 1 कार्बन एटम. सो यू नो
we are getting the different products when this ketone is oxidized by the strong oxidizing agent, and that is nitric acid beta. लेकिन आपका मेजर प्रोडक्ट यहां कौन सा होगा बेटा, जो आपका एक क्लीवेज हो रहा है, दैट इज गिविंग यू दिस मेजर प्रोडक्ट बेटा, एंड दिस इज अ माइनर प्रोडक्ट. क्यों? क्योंकि पॉप्स रूल कहता है कि ये जो आपका कार्बोनाइल ग्रुप है बेटा, दैट विल स्टे विद दैट एल्काइल ग्रुप विच इज हैविंग योर लेस नंबर ऑफ कार्बन एटम्स. सो दैट इज पॉप्स रूल बेटा, पॉपअप्स रूल यू कैन से, दैट इज अ पॉपअप्स रूल. व्हाट आई एम प्रोनाउंसिंग इट, पॉपअप्स रूल बेटा. सो कीटो ग्रुप जो है दैट विल प्रेफरेंसली स्टे विद द स्मॉलर एल्काइल ग्रुप इन अकॉर्डिंग विद द पॉपअप्स रूल. होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. सो पॉपअप्स रूल इज क्लियर, ऑक्सीडेशन ऑफ कीटोन इज क्लियर, होप इट्स क्लियर. ओके बेटा, नेक्स्ट इज ऑक्सीडेशन ऑफ द मिथाइल कीटोन्स विद द सोडियम हाइपोहलाइट. ओके बेटा, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन, और दिस रिएक्शन इज ऑल्सो यूज टू डिस्टिंग्विश डिफरेंट एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स फ्रॉम द एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स इटसेल्फ बेटा. चलिए, अब ये सोडियम हाइपोहलाइट है क्या, NaOH. यू नो बेटा दैट इज फॉर्म्ड एज अ रिएक्शन ऑफ द दिस X2, दैट इज अ हैलोजन का रिएक्शन. जब हम इस यू कैन से एल्कली के साथ करेंगे बेटा, दैट इज सोडियम हाइड्रोक्साइड, दैट विल गिव अस दिस सोडियम हाइपोहलाइट. और दिस रिएक्शन जो आपका बेटा ये रिएक्शन है मिथाइल कीटोन्स के साथ, मिथाइल कीटोन्स के साथ, या यू कैन से एल्डिहाइड ऑफ कीटोन्स का बेटा, दैट इज ऑल्सो सेट टू बी अ हैलोफॉर्म रिएक्शन. अब कैसे हैलोफॉर्म रिएक्शन है, लेट्स सी बेटा. लेट्स से जो आपके बेटा एल्डिहाइड्स है या कीटोन्स हैं जिनमें आपका CH3CO ग्रुप है, क्या ग्रुप है, CH3CO ग्रुप है, ये एल्डिहाइड और कीटोन ही नहीं, और ऐसे कंपाउंड्स भी बेटा, ऐसे मॉलिक्यूल्स भी जो अपॉन ऑक्सीडेशन आपका CH3CO ग्रुप दे रहा है, दैट विल ऑल्सो रिएक्ट विद योर दिस सोडियम हाइपोहलाइट बेटा टू गिव द हैलोफॉर्म रिएक्शन. सो बेटा, और ऐसा कौन है बेटा, इथेनॉल इज देयर, इथेनॉल अपॉन ऑक्सीडेशन क्या देगा बेटा, इथेनॉल देगा, तो इथेनॉल देगा, तो दैट इज ऑल्सो योर, दैट इज हैविंग योर CH3CO ग्रुप बेटा, इज दैट क्लियर. सो इट मीन्स दैट विल ऑल्सो रिस्पॉन्ड टू द हैलोफॉर्म रिएक्शन. अब ये हैलोफॉर्म रिएक्शन क्या है, लेट्स सी बेटा. ओके बेटा, इसमें एल्डिहाइड्स ऑफ कीटोन्स कंटेनिंग CH3CO ग्रुप बेटा, जब हम इसको ट्रीट करते हैं बेटा एक्सेस ऑफ द हैलोजन के साथ, तो ये क्या देगा, इन द प्रेजेंस ऑफ एल्काली क्या दे देगा, ये हैलोफॉर्म दे देगा, क्या देगा, ये हैलोफॉर्म दे देगा. और ये हैलोफॉर्म क्या है, दैट मे बी योर ब्रोमोफॉर्म, दैट मे बी योर क्लोरोफॉर्म, दैट मे बी योर आयोडोफॉर्म, इज दैट क्लियर, डिपेंडिंग अपॉन कि हैलोजन कौन सी यूज कर रहे हैं आप. और इस रिएक्शन में क्या रहता है बेटा, जो हाइड्रोजन एटम्स हैं बेटा मिथाइल ग्रुप के, दे आर फर्स्ट हैलोजनेटेड, या यू कैन से हैलोजन एटम क्या करते हैं, उन सभी हाइड्रोजन को क्या कर देते हैं बेटा, रिप्लेस कर देते हैं, इज दैट क्लियर. और ये क्या दे देंगे आपको, दे विल गिव यू द ट्राई हैलो एल्डिहाइड, और यू कैन से ट्राई हैलो कीटोन बेटा. और फिर फर्दर ये रिएक्ट करेंगे आपके किसके साथ, एल्कली के साथ, और वो क्या दे देंगे आपको, हैलोफॉर्म, इज दैट क्लियर. एंड द सॉल्ट ऑफ द कार्बोक्सिलिक एसिड, लेकिन कैसा सॉल्ट मिलेगा, जिसमें एक हाइड्रोजन, एक जिसमें कैसा सॉल्ट मिलेगा कार्बोक्सिलिक एसिड का, जिसमें एक कार्बन कम है एज कंपेयर टू द, एज कंपेयर टू व्हाट, दिस एल्डिहाइड और कीटोन बेटा. सो होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. नाउ बेटा लेट्स से दिस इज ऑफ इथेनॉल, दिस इज हैविंग योर CH3CO ग्रुप बेटा. नाउ लेट्स से इट इज रिएक्टिंग विद दिस क्लोरीन, क्लोरीन के साथ जब ये रिएक्ट किया बेटा, तो ये क्या दे रहा है आपको इन द प्रेजेंस ऑफ दिस एल्कली बेटा, इट इज गोइंग टू गिव यू द ट्राई हैलो इथेनॉल, ये दैट इज अ ट्राई हैलो, मींस हैलो कौन सा है यहां, क्लोरीन, तो दिस इज ट्राई क्लोरो इथेनॉल, इट इज गोइंग टू गिव यू दैट इज अ क्लोरल, व्हाट इज दिस क्लोरल बेटा, एंड बाय प्रोडक्ट इज योर दिस HCl. अब बेटा ये जो क्लोरल बना यहां, दैट विल फर्दर रिएक्ट विद योर दिस NaOH, और हाइड्रोलिसिस पे ये आपको क्या दे देगा, दैट विल गिव यू द CH3, सॉरी नॉट CH3, दैट विल गिव यू द
CHCl3 and that will give you the sodium salt of your carboxylic acid beta. और कैसा carboxylic acid का salt देगा ये, जिसमें एक कार्बन लेस होगा इससे. तो यहां दो कार्बन थे ना बेटा, एक तो CHCl3 बन गया और दूसरा क्या बन जाएगा, HCOONa. Let's say this is CH3Cl. This is CHCl3 and this is a chloroform beta that was earlier used as an anesthesia, but nowadays it is not used. क्यों? क्योंकि बेटा ये जो आपका chloroform है, that get oxidized in the presence of oxygen, clear, to the phosgene, that is a poisonous gas, that is a COCl2. Now beta, लेकिन चलिए ये हमारा अभी concern नहीं है. और ये क्या दे देगा बेटा, HCOONa. मीन जो आपका सोडियम सॉल्ट बन रहा है बेटा कार्बोक्सिलिक एसिड का, उसमें क्या है, एक कार्बन लेस है एज कंपेयर टू दैट ऑफ योर दिस एल्डिहाइड. सो होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. सो नेक्स्ट बेटा दिस ओ इथेनॉल, लेट्स से नाउ हैलोजन इज ओ आयरन, लेट्स से. तो ये क्या देगा बेटा इन द प्रेजेंस ऑफ दिस एल्केली, ये क्या देगा, दिस विल गिव यू द ट्राई आइडो इथेनॉल. इज दैट क्लियर, दैट इज अ ट्राई आइडो एस्टरडिहाइड. Then it is going to give you this HI beta. अब क्या होगा, ये जो आपका triiodoacetaldehyde यहां बना further will react with this NaOH. Is that clear? Upon hydrolysis क्या देगा ये, that will give you this CHI3, that is nothing but that is a iodoform beta. और इसकी yellow PPTs यहां बन जाएंगे, yellow precipitates आपके बन जाएंगे, clear. और साथ में ये क्या देगा बेटा, that will give us एक ही कार्बन बचा ना और बेटा, तो दैट विल गिव यू द HCOONa सोडियम फॉर्मेट, इट विल गिव यू एज द बाय प्रोडक्ट बेटा. सो बेटा अब ये क्या है, दिस सो आयडोफॉर्म जब ये बनता है तो इसके येलो कलर होता है बेटा, येलो कलर प्रेसिपिटेट्स बन जाते हैं. तो बेटा दिस कैन बी यूज्ड एज अ आयडोफॉर्म टेस्ट जस्ट टू डिस्टिंग्विश एल्डिहाइड्स ऑफ केटोन, जिनमें आपका क्या है CH3CO ग्रुप है. सो बेटा यहां हम जैसे मान लिया मेथेनल को इथेनल से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, मेथेनल को इथेनल से, क्योंकि मेथेनल में आपका CH3CO ग्रुप नहीं है, तो दैट विल नॉट रिस्पॉन्ड टू दिस आयडोफॉर्म टेस्ट बेटा, येलो पीपीटीज नहीं बनेंगे आपके, लेकिन इथेनल दैट विल रिस्पॉन्ड. लेट्स से एसीटोन इज देयर CH3COCH3 बेटा, एंड देन लेट्स से थ्री पेंटेनोन इज देयर, थ्री पेंटेनोन में CH3CO ग्रुप नहीं है, इज दैट क्लियर. लेकिन वहां क्या है, CH3CH2C डबल बॉन्ड O इज देयर, क्लियर, दैट विल ऑल्सो नॉट रिस्पॉन्ड, क्लियर. तो वहां कौन रिस्पॉन्ड करेगा, प्रोपेनोन विल रिस्पॉन्ड टू योर दिस आइडोफॉर्म टेस्ट बेटा. नाउ बेटा बेटा अब जो आइडोफॉर्म टेस्ट है, मैंने क्या कहा बेटा कि इसमें जस्ट CH3C डबल बॉन्ड O ग्रुप जिसमें है, दे विल गिव यू दिस आइडोफॉर्म एंड अदर्स विल नॉट गिव द आइडोफॉर्म्स. अब मींस बेटा एल्डिहाइड्स, ऐसे एल्डिहाइड्स लेट्स से HCHO इज देयर, इज दैट क्लियर, एंड CH3CHO इज देयर. अब बेटा आउट ऑफ दीज टू कौन आपका आइडोफॉर्म टेस्ट देगा, ये आपका आइडोफॉर्म टेस्ट देगा. क्यों, क्योंकि इसमें आपका ये CH3CO ग्रुप इज देयर, इसमें नहीं है. लेट्स से वी हैव कीटोन CH3C डबल बॉन्ड O बेटा एंड CH3, क्लियर. तो और दूसरा है हमारे पास CH3C डबल बॉन्ड O बेटा, नॉट, और दूसरा है, और दूसरा है हमारे पास बेटा CH2 C डबल बॉन्ड O CH2 एंड देन योर CH3. दिस इज बेटा थ्री पेंटेनोन, दिस इज योर टू प्रोपेनोन. तो बेटा दिस विल रिस्पॉन्ड टू द आइडोफॉर्म टेस्ट, जबकि ये नहीं करेगा. सो हम एल्डिहाइड्स और कीटोन्स को भी डिस्टिंग्विश कर सकते हैं बाय दिस आइडोफॉर्म टेस्ट बेटा. समटाइम कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये चीजें पूछी जाती है बेटा.
सो होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. और दूसरा पाथ बेटा, जैसे मान लिया CH3CH2, ये जो आयोडोफॉर्म टेस्ट है दैट इज ऑल्सो रिस्पॉन्डेड बाय सच कंपाउंड्स विच अपॉन ऑक्सीडेशन विल गिव यू द. जब बेटा आपका CH3CH2OH की जब आपकी ऑक्सीडेशन होगी, व्हाट इट विल गिव अस, दैट विल गिव अस CH3CHO बेटा, दैट इज ओ इथेनॉल इट विल गिव यू. एंड बेटा वन थिंग ऑलवेज रिमेंबर, जब भी आपकी एल्कोहल्स की, मान लिया दिस इज सम CH3, दिस इज ऑल सम एल्कोहल बेटा, लेट्स से CH2OH इज देयर, अपॉन ऑक्सीडेशन इट विल गिव यू दिस CHO बेटा, एंड फर्दर अपॉन ऑक्सीडेशन इट विल गिव यू द COOH. सो बेटा एल्कोहल की जब ऑक्सीडेशन होती है एल्डिहाइड देता है, और एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन होती है बेटा कार्बोक्सिलिक एसिड देता है, लेकिन कार्बोक्सिलिक एसिड की जब आपकी रिडक्शन होगी बेटा दैट विल गिव यू दिस एल्डिहाइड बेटा, और एल्डिहाइड की जब रिडक्शन होगी बेटा तो दैट विल गिव यू दिस एल्कोहल. और ये कौन करेंगे, ऑक्सीडेशन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट करेंगे और रिडक्शन रिड्यूसिंग एजेंट करेंगे बेटा. सो बेटा यहां ये कंसर्न नहीं है, लेकिन फिर भी आपको हमने बताया. लेकिन ये क्या है बेटा, जब आपका इथेनॉल जो है अपॉन ऑक्सीडेशन इट इज गोइंग टू गिव यू इथेनॉल, तो इट मींस इथेनॉल विल ऑल्सो रिस्पॉन्ड टू दिस आयोडोफॉर्म टेस्ट. हो बच्चों क्लियर? सो नेक्स्ट बच्चों, लेट्स से दिस प्रोपेनॉन दैट इज रिएक्टिंग विद दिस क्लोरीन बेटा, दैट इज गिविंग यू इन दिस एल्कली, दैट इज गिविंग यू ट्राई हालो, दैट इज अ ट्राइक्लोरो प्रोपेनॉन इट इज गिविंग यू. इज दैट क्लियर? दैट इज अ अल्फा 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 तीन. अल्फा मींस नेक्स्ट टू दिस कार्बोनाइल कार्बन बेटा, नेक्स्ट टू दिस कार्बोनाइल कार्बन, दिस कार्बन इज योर अल्फा कार्बन. तो अल्फा कार्बन कितने, अल्फा क्लोरीन कितने, यहां तीन है बेटा. तो दैट्स व्हाट अल्फा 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 ट्राइक्लोरो एसीटोन एंड देन HCl बेटा. अब बेटा ये जो आपका ट्राइक्लोरो एसीटोन है, जैसे हमने एल्डिहाइड्स के केस में किया, NaOH के साथ ये फर्दर क्या दे देगा बेटा, ये क्या दे देगा, CHCl3 दे देगा बेटा अपॉन हाइड्रोलिसिस. और क्या देगा, दो कार्बन बच गए बेटा, तो दो कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड कौन सा हो गया, CH3COONa. क्लियर? क्योंकि आपका NaOH हम यूज कर रहे हैं बेटा, तो आपका सॉल्ट देगा ये सोडियम का. इस देख ले, सो दिस इज ऑल सोडियम एसिटेट और सोडियम इथेनॉएट. नाउ बेटा लेट्स टेक अनदर एग्जांपल बेटा, लेट्स से दिस इज अगेन वही आपका प्रोपेनॉन इज देयर. अब आयोडीन हमने लिया तो आयोडोफॉर्म बनेगा बेटा, दैट इज ओ CHI3 बनेगा. चलिए लेकिन कैसे बेटा, ये क्या देगा बेटा इन दिस एल्काली, ये क्या दे देगा बेटा हमें, अल्फा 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 ट्राई आयोडो एसीटोन इट विल गिव अस. इज दे क्लियर? एंड द बाय प्रोडक्ट विल बी HI. नाउ दिस ट्राई आयोडो एसीटोन जो है बेटा दैट विल रिएक्ट फर्दर विद दिस NaOH, और वो क्या हमें देगा बेटा, दैट विल गिव यू दिस आयोडोफॉर्म, येलो प्रेसिपिटेट्स बन जाएंगे बेटा. सो दिस इज गिविंग अस आयोडोफॉर्म बेटा, एंड द बाय प्रोडक्ट इज योर CH3COONa, दैट इज अ सोडियम इथेनॉएट और सोडियम एसिटेट. होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. सो बेटा दिस वॉज ऑल अबाउट द हेलोफॉर्म टेस्ट और हेलोफॉर्म रिएक्शन. सो ना ओके बेटा, येलो प्रेसिपिटेट्स बने आयोडोफॉर्म के, और ये क्या है, ये जो आपके येलो प्रेसिपिटेट्स बने ना बेटा आयोडोफॉर्म के यहां इन दिस रिएक्शन में, तो इसको हम यूज कर सकते हैं क्या, जस्ट टू डिटेक्ट योर दिस CH3CO ग्रुप बेटा. और यही क्या कहलाता है आपका, आयोडोफॉर्म टेस्ट, जो कई बार मैंने बोला आपको. सो नाउ नेक्स्ट इज योर हैलोजिनेशन. ओके बच्चों, जो आपके एल्डिहाइड्स और कीटोन्स हैं बेटा, जिनमें आपकी अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, दे कैन इजिली अंडरगो द हैलोजिनेशन रिएक्शन, दे कैन इजिली अंडरगो द हैलोजिनेशन रिएक्शन. ठीक है, जब हम उसको किसके साथ ट्रीट करते हैं बेटा, हैलोजन के साथ, इन द प्रेजेंस ऑफ सम एसिड और एल्केली. तो अल्फा हेलो सब्स्टिट्यूटेड एल्डिहाइड और कीटोन विल बी फॉर्म्ड एज द प्रोडक्ट. और बेटा अब मान लिया
अभी मैंने क्या कहा कि इन द प्रेजेंस ऑफ एसिड और बेस, लेकिन बेटा अगर हम बेस की प्रेजेंस में इस हैलोजिनेशन को करते हैं तो क्या देगा ये, पॉलीहैलोजिनेशन विल टेक प्लेस। लेकिन अगर हम यही हैलोजिनेशन किसकी प्रेजेंस में करते हैं बेटा, एसिड की प्रेजेंस में करते हैं, तो जो आपका रिएक्शन होगा उसको हम क्या है मोनोहैलोजिनेशन स्टेज पे हम रोक सकते हैं बेटा बाय यूजिंग द वन मोल ऑफ योर हैलोजन। लेकिन विद द एक्सेस ऑफ द हैलोजन हमें क्या मिलेगा बेटा, ड्राई ट्राई डेरिवेटिव्स विल बी फॉर्मड। सो होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर। हैलोजिनेशन पहले क्या होना चाहिए, एल्डिहाइड्स और केटोन्स में अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए, और हैलोजिनेशन रिएक्शन एसिड और बेस की प्रेजेंस में दोनों के केस में की जा सकती है। अगर बेस के केस में कर रहे हैं तो हमें क्या मिलेगा, पॉली हैलोजिनेशन विल टेक प्लेस बेटा, क्लियर। लेकिन मोनो हैलोजिनेशन करनी है तो हमें एसिड की प्रेजेंस में करना पड़ेगा, लेकिन हमें क्या लेना पड़ेगा उसमें, वन मोल ऑफ योर क्या हैलोजन लेना पड़ेगा बेटा, क्लियर। देन वी कैन स्टॉप दिस रिएक्शन एट द मोनो हैलोजन हैलोजन स्टेज बेटा। नाउ लेट्स राइट द रिएक्शन बेटा, लेट्स से दिस इज अ इथेनॉल बेटा, दिस इज अल्फा कार्बन, तो कार्बन के साथ जो भी हाइड्रोजन है दीज आर ऑल योर अल्फा हाइड्रोजन बेटा। नाउ इसकी सपोज हम क्लोरीनेशन कर रहे हैं बेटा, तो हमें क्या मिलेगा, दैट विल गिव यू ओके इन द प्रेजेंस ऑफ दिस एसिड नो बेटा, तो एसिड की प्रेजेंस में हम इसको क्या कर सकते हैं, दिस ओ क्या हो, टू क्लोरो इथेनॉल इज गेटिंग फॉर्म्ड, मींस मोनो हैलोजिनेशन इज टेकिंग प्लेस ओवर हियर। सिर्फ एक ही हाइड्रोजन अल्फा हाइड्रोजन रिप्लेस किया इस क्लोरीन ने बेटा, क्लियर, और बाय प्रोडक्ट क्या बन गया आपका, HCl। नाउ बेटा लेट्स से दिस इज द इथेनॉल अगेन, अब इसकी हम ब्रोमिनेशन कर रहे हैं बेटा, क्लियर। सो ये क्या देगा इन दिस एसिड, दैट विल गिव यू अल्फा ब्रोमो इथेनॉल बेटा, इज दैट क्लियर, और HBr इज योर बाय प्रोडक्ट बेटा। सिमिलरली दिस ओ कीटोन यू नो इज दैट क्लियर, दैट इज ओ प्रोपेनॉन, प्रोपेनॉन की हम फर्दर क्या कर रहे हैं बेटा, ब्रोमिनेशन कर रहे हैं, तो हमें क्या मिल रहा है यहां अगेन, दैट इज ऑल्सो गिविंग यू अल्फा ब्रोमो प्रोपेनॉन, इज दैट क्लियर, दैट इज ओ टू ब्रोमो प्रोपेनॉन एंड बाय प्रोडक्ट योर HBr। सो बेटा दिस वॉज योर हैलोजिनेशन रिएक्शन। नाउ रिएक्शंस विद द एल्कलीज बेटा, अगेन दिस इज इंपॉर्टेंट रिएक्शन बेटा, एल्कलीज के साथ एल्डिहाइड्स और कीटोन्स के रिएक्शन। सो अब पहले इसमें हम क्या डिस्कस करेंगे बेटा, कि जो एसिडिटी है अल्फा हाइड्रोजन की, एल्डोल कंडेंसेशन, ठीक है, और दूसरा बेटा हम ऐसे रिएक्शंस को स्टडी करेंगे इसमें विद द कंसेंट्रेटेड एल्कली सॉल्यूशन, रिएक्शन विद द कंसेंट्रेटेड एल्कली सॉल्यूशन बेटा। तो दो तरह के रिएक्शंस हम इसमें स्टडी करेंगे बेटा, एक तो एल्डोल कंडेंसेशन है जो इंपॉर्टेंट है बेटा, दूसरा है आपका कैनिजेरो रिएक्शन, ठीक है, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन बेटा। सो दिस रिएक्शन विल डिस्कस इन दीज टॉपिक्स बेटा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा, एसिडिटी ऑफ द अल्फा हाइड्रोजन मीन्स जो, इसका मतलब क्या हुआ कि जो अल्फा हाइड्रोजन हैं बेटा, इन केस ऑफ एल्डिहाइड्स और कीटोन्स दे आर एसिडिक इन नेचर, मीन्स दे कैन बी इजिली गिवन, क्लियर, बाय द एल्डिहाइड्स और कीटोन्स बेटा एज द प्रोटोन्स। सो लेट्स से अब ये अल्फा हाइड्रोजन क्या है इसको बताने की कोशिश कर रहा हूं बेटा, लेट्स से दिस इज सम एल्डिहाइड, क्लियर, एल्डिहाइड के साथ दिस कार्बोनाइल कार्बन के साथ जो पहला कार्बन है दैट इज दिस वन बेटा, देखिए आप कर्सर जहां है, इसके साथ जो भी हाइड्रोजन है दीज आर योर अल्फा हाइड्रोजन, क्लियर। अब बेटा एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है बेटा कार्बोनाइल कंपाउंड्स का, क्या, एसिडिटी ऑफ द अल्फा हाइड्रोजन, इज दैट क्लियर, और ये अल्फा हाइड्रोजन जैसे अभी बताया मैंने ये क्या है, दैट इज द हाइड्रोजन अटैच टू द कार्बन नेक्स्ट टू द कार्बोनाइल ग्रुप बेटा। अब बेटा यही कार्बन क्या कहलाता है आपका, अल्फा कार्बन, और इसके साथ जो भी हाइड्रोजन एटम्स अटैच्ड हैं दे आर योर अल्फा हाइड्रोजन बेटा। सो बेटा दिस इज अल्फा हाइड्रोजन। अब जो आपकी एसिडिटी है बेटा, ये जो एसिडिटी है इस अल्फा हाइड्रोजन की बेटा ऑफ दिस कार्बोनाइल कंपाउंड बेटा, वो किसकी वजह से है, दैट इज ड्यू टू द स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट बेटा ऑफ दिस कार्बोनाइल ग्रुप, मींस दिस कार्बोनाइल ग्रुप इज हैविंग योर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी बेटा, ठीक है, और एक तो ये हो गया बेटा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी है, और जो आपका अनायन बनेगा दैट इज रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड बेटा,
So means जो whatever anion will be formed as a result of your loss of the proton from here beta, that will be your resonance stabilized. So वो क्या देगा आपको? Conjugate base. Exactly. जब आपका proton इसने lose कर दिया, तो that is giving you some base and that is a conjugate base or that is a resonance stabilized. So this is another reason for the acidity of the alpha hydrogen. So beta, alpha hydrogen के लिए जो responsible है, वो क्या है? That is your electron withdrawing tendency of this carbonyl group and second is your जो आपका anion बना, जो आपका conjugate base बना बेटा, after losing the this proton alpha hydrogen को lose करने के बाद, उसकी जो stability है बेटा, resonance stability है, that is another reason for the क्या acidity of your this alpha hydrogen. Now बेटा, just see here, this is some carbonyl compound बेटा, this is some carbonyl compound. Clear? C double bond O C. This was first carbon beta, which is attached to this carbonyl group beta. और इसके साथ जो hydrogen है, that is alpha hydrogen. So this was alpha hydrogen. Let's say some base क्या कर रहा है? इस proton को ले जा रहा है बेटा. Clear? जब ये इस proton को लेके जा रहा है, तो ये जो आपके electron pair that is staying with you this carbon here. तो इस carbon के ऊपर charge क्या आ गया बेटा? Negative आ गया. Clear? So C जो आपका प्रोडक्ट बना क्या बना बेटा C नेगेटिव इज देयर. नाउ ये जो अनायन बना दैट इज रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड. क्लियर? लेकिन इससे पहले हम आगे जाएं बेटा कि ये जो बेस है इस प्रोटॉन को क्यों अब्स्ट्रैक्ट कर रहा है, क्योंकि ये जो कार्बोनाइल ग्रुप है इसकी टेंडेंसी क्या है? इलेक्ट्रॉन को विथड्रॉ करने की अपनी तरफ. तो दैट विल इसकी जो इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग टेंडेंसी है बेटा, दैट इज मेकिंग दिस अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक इन नेचर. तभी आपका जो बेस है इस प्रोटॉन को अब्स्ट्रैक्ट कर रहा है और ये इलेक्ट्रॉन पेयर इस कार्बन के साथ स्टे कर रहे हैं बेटा, तभी इसका चार्ज क्या हो रहा है? नेगेटिव हो रहा है. तो दैट इज गिविंग दिस अनायन. नाउ दिस अनायन इज अगेन रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड. सो दिस आर द टू रीजंस व्हिच इज मेकिंग दिस अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक इन नेचर बेटा. So, आपका जब ये यहां से यहां बना, तो बेटा ये डबल बॉन्ड हो गया यहां और ये वाला इलेक्ट्रॉन पेयर इस ऑक्सीजन के ऊपर चला गया, तो दैट इज गिविंग यू दिस नेगेटिव चार्ज ओवर हियर. सो दिस इज एक्सप्लेनिंग योर एसिडिटी ऑफ द अल्फा हाइड्रोजन बेटा. कंडेंसेशन. नाउ एल्डोल कंडेंसेशन बेटा. एल्डोल कंडेंसेशन में अल्फा हाइड्रोजन होना इंपॉर्टेंट है बेटा, कि ऐसे एल्डिहाइड्स और कीटोन्स बेटा जिसमें अल्फा हाइड्रोजन हैं, दे विल अंडरगो द एल्डोल कंडेंसेशन. पहली बात, एल्डोल क्या है? एल्डिहाइड और अल्कोहल का कॉम्बिनेशन बेटा एल्डोल है. मींस ऐसे कंपाउंड जिसमें एल्डिहाइडिक और अल्कोहलिक ग्रुप दोनों हैं बेटा, दे आर योर एल्डोल. सो एल्डोल कंडेंसेशन जब होगी, तो एल्डिहाइड्स और कीटोन्स जिनमें आपके अल्फा हाइड्रोजन है बेटा, दे विल अंडरगो दिस एल्डोल कंडेंसेशन टू गिव द एल्डोल. मींस दे विल गिव यू द बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स बेटा. कलर बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड्स एंड कीटोन अपॉन हीटिंग बेटा, दे विल गिव अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स. सो दिस सो एल्डोल कंडेंसेशन बेटा. ओके, अनदर टर्म बेटा कंडेंसेशन. कंडेंसेशन क्या होती है? ऐसे रिएक्शन विच इन्वॉल्व द लॉस ऑफ योर क्या मॉलिक्यूल्स बेटा. सम स्मॉल मॉलिक्यूल्स का लॉस जब होता है बेटा, तो दैट इज योर कंडेंसेशन. तो ऐसे रिएक्शन जिनमें एलिमिनेशन होती है बेटा स्मॉलर मॉलिक्यूल्स की, that is those reactions are said to be a condensation reaction. So beta, aldol condensation mein aapka kya rehta hai? Water ki elimination rehti hai. That's why this is aldol condensation. So beta, let's see beta ki jo aapke aldehydes or ketones hai having at least one alpha hydrogen will undergo this reaction in the presence of dilute alkali as a catalyst to form beta hydroxy aldehydes beta, and that beta hydroxy aldehyde is nothing but it's a aldol और बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन, दैट इज ओ कीटोल. लेकिन इस रिएक्शन को हम एल्डोल कंडेंसेशन के नाम से ही जानते हैं, चाहे बेटा क्या है वो कीटोन बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन्स बने या फिर बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड्स बने. तो इस रिएक्शन को हम जानते हैं किस नाम से? एल्डोल कंडेंसेशन के नाम से ही जानते हैं. अब बेटा मान लीजिए दिस इथेनॉल. इथेनॉल इज हैविंग योर दिस अल्फा हाइड्रोजन बेटा. दिस कार्बन इज ओ अल्फा कार्बन एंड दैट इज हैविंग योर द हाइड्रोजन एटम्स, दैट इज ओ अल्फा अल्फा हाइड्रोजन इज देयर इन दिस एल्डिहाइड बेटा. सो जब हम डाइल्यूट एनएच के साथ इसको ट्रीट कर रहे हैं, तो ये क्या देगा हमें? बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड बेटा. इज देख ले, बीटा हाइड्रोक्सी मींस अल्फा एंड देन बीटा. बीटा पोजीशन पे आपकी क्या है बेटा? ओएच इज देयर. तो बीटा हाइड्रोक्सी 1 2 3 4 ब्यूटेनल. इज देख ले, सो दैट इज गेटिंग फॉर्म्ड. सो
since this product is having alcoholic group as well as LDID group, that's why this is your aldol. LDID group is there as well as alcoholic group is there. That's why this is your aldol is getting formed over here, and hence the reaction is named as aldol condensation. And upon heating beta, एक हाइड्रोजन यहां से जाएगा और OH यहां से जाएगा, तो आपका इस कार्बन और इस कार्बन के बीच में आपका क्या बन गया, डबल बॉन्ड. सो बेटा दिस प्रोडक्ट इज गेटिंग फॉर्म्ड. सो दिस योर ब्यूट टू इन अल, ब्यूट टू इन अल, या यू कैन से टू ब्यूट इन अल. होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. ब्यूट टू इन अल इज द प्रोडक्ट ओवर हियर. नाउ लेट्स से बेटा दिस वो सम कीटोन इज देयर, दैट इज also having your alpha hydrogen beta, and that is a propanone. Clear? इसको हमने alkali के साथ या base के साथ react किया beta. Barium hydroxide is there. Again, ये क्या देगा beta? Beta hydroxy ketone दे रहा है. Clear? So, जो upon heating beta, एक hydrogen यहां से गया और ये यहां से unsaturated ketone दे देगा beta. So, beta, this is alpha beta unsaturated ketone is going to give you. Is that clear? That is giving you this unsaturated ketone beta, that is a 4-methyl-pent-2-ene-2-one beta. ये मैंने आपके NCERT book से reaction उठाए हैं beta, as it is. Clear? Now beta, और beta, ये जो name aldol है आपका, that is derived from the names of the two functional groups. और वो क्या है beta? Aldehyde and alcohol, which are present in the products. और बेटा पहले भी मैंने कहा है ये सब बातें बेटा, कि जो आपका एल्डोल और किटोल है, they rarely lose the water to give beta unsaturated carbonyl compounds. बेटा क्या दे देंगे, ये beta unsaturated carbonyl compounds दे देंगे, which are the products of the aldol condensation. और ये रिएक्शन क्या कहलाएगा बेटा, आपका एल्डोल कंडेंसेशन. और बेटा जबकि यहां कीटोन्स के साथ ये क्या दे रहा है, कीटोल्स दे रहा है, लेकिन जनरली हम एल्डोल कंडेंसेशन ही नाम यूज करते हैं, क्योंकि जो रिएक्शंस हैं कीटोन्स के, दे आर हैविंग सिमिलरिटी विद द एल्डिहाइड्स. नाउ क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन, नाम ही बता रहा बेटा क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन, की आपके डिफरेंट एल्डिहाइड्स और कीटोन्स के बीच में जब आपकी कंडेंसेशन रहेगी, तो दैट इज अ क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन. लेकिन उसमें जो प्रोडक्ट बनेंगे बेटा, एक से ज्यादा प्रोडक्ट बनेंगे बेटा. व्हेन एल्डोल कंडेंसेशन इज कैरिड आउट इन बिटवीन द टू डिफरेंट एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स, दैट रिएक्शन इज कॉल्ड क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन. और बेटा दोनों में ही अगर आपके अल्फा हाइड्रोजन एटम्स हैं, तो वो क्या देगा आपको, दैट विल गिव यू द मिक्सचर ऑफ द प्रोडक्ट्स बेटा. अब सिंगल तो आपको क्या दे रहा था, सिंगल प्रोडक्ट दे रहा था, लेकिन दो क्या देंगे आपके बेटा, दे विल गिव यू द फोर डिफरेंट प्रोडक्ट्स. क्लियर? ये कैसे अभी हम रिएक्शन में करेंगे बेटा, अभी ये कैसे होगा, ये अभी हम रिएक्शन में करेंगे. लेट्स से दिस इथेनॉल बेटा, और लेट्स से इट इज रिएक्टिंग विद द propanol beta. Let's say it is reacting with the propanol. So these are the two different aldehydes here. Now, अब आपकी ये जो दो different aldehydes हैं बेटा, तो आपको ये different products देंगे. एक तो इसकी इसके साथ condensation, ethanol की ethanol के साथ condensation, और दूसरा propanol की propanol के साथ condensation. भैया ठंड गया वे. ना बेटा क्रॉस कंडेंसेशन में क्या रहेगा आपका, जैसे अभी बताया आपको कि डिफरेंट रिएक्टेंट्स जो हैं आपके रिएक्ट करेंगे, जिसमें क्या होगा, ऐसे एल्डिहाइड्स और कीटोन्स जिनमें अल्फा हाइड्रोजन्स हैं, तो आपको डिफरेंट प्रोडक्ट्स मिलेंगे बेटा. नाउ लेट्स से दिस इथेनॉल इज रिएक्टिंग विद योर प्रोपेनॉल, एंड बोथ ऑफ दीज आर हैविंग अल्फा हाइड्रोजन. अगर ये दोनों में अल्फा हाइड्रोजन है बेटा, तो दे विल गिव यू व्हाट, दे विल गिव यू द फोर डिफरेंट प्रोडक्ट्स बेटा. व्हेन वी विल रिएक्ट इट विद द क्या, सम अल्कली, एंड अपॉन हीटिंग दे विल गिव यू दिस प्रोडक्ट, दैट इज अ ब्यूट टू इनल बेटा. और दूसरा प्रोडक्ट ये क्या देगा हमें, दिस विल गिव यू
this product beta, that is of 2-methyl, 1, 2, 3, 4, 5 beta, that is of pent-2-enol. So that is the next product beta, that is 2-methyl pent-2-enol. Then अब बेटा ये क्या है, इसके मॉलिक्यूल, अब ये इसके मॉलिक्यूल से बने बेटा, और ये इसके मॉलिक्यूल से बना प्रोडक्ट बेटा. फ्रॉम टू मॉलिक्यूल्स ऑफ इथेनॉल से ये बना बेटा, और फ्रॉम टू मॉलिक्यूल्स के रिएक्शन से ये वाला प्रोडक्ट बना. इस देख लिया, दैट इज सिंपल और सेल्फ एल्डोल प्रोडक्ट्स बेटा. और बेटा दूसरे क्या होंगे, जब इसकी कंडेंसेशन इसके साथ होगी बेटा तो आपको ये प्रोडक्ट क्या देगा, और इसकी कंडेंसेशन इसके साथ होगी बेटा तो दे विल गिव यू दीज डिफरेंट प्रोडक्ट्स, और वो क्या है, 2-methyl-but-2-enol एंड pent-2-enol बेटा. सो ये क्या मिल रहे हैं हमें, 4 डिफरेंट प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं बेटा, जब ये दो रिएक्टेंट्स जो हैं बेटा आपस में कंडेंस कर रहे हैं, दो रिएक्टेंट्स मंस विच आर हैविंग योर अल्फा हाइड्रोजन, इज दैट क्लियर. सो दे आर गिविंग यू द 4 डिफरेंट प्रोडक्ट्स. होप स्टूडेंट्स दिस इज क्लियर. नाउ बेटा what is the mechanism of this aldol condensation, let's say this is of some aldehyde beta here, let's say this is some aldehyde here, let's say C1OH is there, let's say this base say OH negative ion beta, this will abstract this alpha hydrogen beta, these three are the alpha hydrogen, aur wo kya de dega hame, that will give you this anion beta CH2. One pair of electron is here, that's why it is having your negative charge beta, क्योंकि ये वाला electron pair इसी carbon के साथ stay कर रहा है, and that is going to give it this CHO. This anion is getting formed over here. Is that clear? Just a minute beta, let me write it in bonding form. So beta, here this is a C1OH. Now ये जो आपका anion बना, so that is a conjugate base, जैसे पहले भी कहा मैंने, this is a conjugate base which is getting formed over here. So this conjugate base is resonance stabilized beta. So this electron pair will shift to here, and this electron pair, pi electron pair will shift to this oxygen beta, and that will give you this ion beta, that is a CH2 double bond O, this is a O negative over here, kyunki ye pi electron pair yahan shift kar gaya beta, and then this is there. So this is getting formed over here. Is that clear? Now ye jo anion hai beta, that anion will attack another molecule, let's say this is another molecule of this aldehyde beta, is that clear? So now this anion here CH2, this is there CHO, let's say, you know beta, this is attacking over here, and this pi electron pair is shifting to this oxygen over here, so what it is going to give us CH3C, and this so negative charge on this oxygen beta, and ye wala कार्बन जो है दैट इज मेकिंग द बॉन्ड विद दिस कार्बन बेटा, सो आई एम सिंपली राइटिंग दिस CH2CH ओवर हियर. सो इज दैट क्लियर बेटा? नाउ ये जो आपका ओ नेगेटिव है बेटा, दैट विल गेन, दैट विल हैव योर प्रोटॉन फ्रॉम दिस वॉटर बेटा, एंड दैट विल गिव दिस CH3CH, इज दैट क्लियर? और यहां आपका OH नेगेटिव आयन बाहर हो जाएगा बेटा, and that is going to give this CH3, this is one H is there beta, already H is there, so H is there, and that is going to give you this CHO beta. Now this is your aldehyde group over here, sorry, this is your alcoholic group over here beta, this is your alcoholic group, and this is your aldehyde group is there, so this is your aldol, it's getting formed over here. Now beta, upon heating this will lose this water molecule, clear? So it will give us CH3CH double bond CHCHO. Unsaturated aldehyde will be formed over here. Clear? So this is so simple reaction beta. So lekin agar maan liya hamare paas kya hai beta, or let's say one is this one CH3C double bond O CH3 is there, or let's say this is some ketone beta, is that clear? कीटोन के केस में बेटा अब क्या होगा, लेट्स से कीटोन कीटोन के साथ रिएक्ट कर रहा है बेटा, तो कैसे होगा, CH3C11O CH3, आई एम डायरेक्टली राइटिंग द प्रोडक्ट सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड इन बेटर वे बेटा. अब बेटा मान लिया ये अनायन देगा, लेट्स से वन मॉलिक्यूल इज गिविंग अनायन, तो दैट विल अटैक ओवर हियर, क्लियर?
सो दिस विल शिफ्ट टू हियर, तो ये आपका OH हो जाएगा, क्लियर। ओ ओ ओ नेगेटिव होगा, फिर H, ये दिस विल टेक द H पॉजिटिव आयंस ओवर हियर बेटा। ओके बेटा, अब इन द प्रेजेंस ऑफ दिस बेस जब हम रिएक्ट करेंगे बेटा इनको, तो सिंपली मैं अगर डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखना तो कैसे लिखना है, सो सिंपली जस्ट राइट दिस वन बेटा। ये अनायन देगा, एक मॉलिक्यूल अगर अनायन दे रहा तो अनायन विल अटैक ओवर हियर, क्लियर। सो ये जहां आपका, ये आपका बेटा, इसके साथ जो भी कार्बन एटम्स हैं एज इट इज लिख लो, मीन्स एल्काइल ग्रुप्स हैं एज इट इज लिख लो, और इसी कार्बन के साथ ये अनायन जो है यहां अटैक करेगा बेटा, दैट इज दिस CH2, और उसके साथ जो भी कार्बन एटम्स हैं उसको एज इट इज लिख लें। सो दिस विल बी योर प्रोडक्ट, देख ले, दिस इज गिविंग यू दिस बीटा हाइड्रोक्सी बीटा कीटोन, सो दिस प्रोडक्ट इज गेटिंग फॉर्मड ओवर हियर। यहां कोई भी एल्डिहाइड या कीटोन है बेटा, तो यू कैन राइट द रिएक्शंस, क्लियर। लेट्स से लेट्स टेक अनदर एग्जांपल बेटा, लेट्स से CH3C1OH इज देयर। जैसे अभी मैंने क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन का एग्जांपल लिया बेटा, तो यहां मैं क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन का ही रिएक्शन ले लेता हूं, लेट्स से C1OCH3। पहले तो बेटा इसका इसके साथ रिएक्शन, क्लियर, इसमें दो हैं, तो लेट्स से आई एम राइटिंग योर 4 कार्बन एटम्स, इज दैट क्लियर। सो मुझे पता है फर्स्ट कार्बन के साथ CHO बेटा, तो प्रोडक्ट जो एल्डोल कंडेंसेशन है बेटा, दैट गिव्स यू द बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड। तो बीटा पोजीशन कौन सी है बेटा, दिसो अल्फा दिसो बीटा, तो OH लगाएं यहां बेटा, और बाकी एज इट इज CH3, इसकी बैलेंसी सेटिस्फाई करें बेटा, सो CH2 ओवर हियर, सो दिसो बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड। सो दिस इज अ प्रोडक्ट जब आपका ये इसके साथ कंडेंस हो रहा है बेटा, एक प्रोडक्ट ये हो गया बेटा, दूसरा बेटा इसका इसी के साथ, तो इसमें क्या करेंगे हम, एक एक जो है मॉलिक्यूल अनायन देगा बेटा, क्लियर। सो दूसरे के कार्बोनाइल ग्रुप के साथ, तो मैं पहले इन चीजों इसको लिख रहा हूं बेटा, ये आपका क्या हो गया CH3, तो ये आपका OH बेटा, और दिस इज ओ इसका CH2, देन C1OCH3। नाउ बेटा जस्ट सी हियर, अल्फा बीटा बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन इज गेटिंग फॉर्म्ड ओवर हियर। नाउ बच्चों लिस सी हाउ टू राइट द प्रोडक्ट ऑफ द एल्डोल कंडेंसेशन, क्लियर। लेट्स से दिस इज CH3 C1OH, लेट्स टेक द एग्जांपल, लेट्स टेक द क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन बेटा, CH3 C1OCH3 बेटा, इन दोनों ही रिएक्टेंट्स में आपके अल्फा हाइड्रोजन हैं बेटा, जो आपका बेस की प्रेजेंस में आपको 4 डिफरेंट प्रोडक्ट्स देंगे, क्लियर। अब मान लिया पहला तो इसका इसके साथ रिएक्शन बेटा, क्लियर, मींस दो मॉलिक्यूल जब आपके एल्डिहाइड्स के साथ, चलिए वन बाय वन करते हैं बेटा, मान लिया CH3C1OH प्लस CH3C1OH, ये क्या देगा हमें बेटा, हमें पता है कि एल्डोल कंडेंसेशन हमें क्या देता है, बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड्स देता है या बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन्स देता है, तो आई एम राइटिंग ऑल दिस कार्बन एटम्स बेटा, 1 2 3 4, एट वन एंड आई एम राइटिंग CHO बेटा, तो दिस वो अल्फा दिस वो बीटा, सो आई एम यूजिंग दिस बीटा पोजीशन पे OH लगा दिया बेटा, बाकी CH3 CH CH2, सो दिस प्रोडक्ट इज गेटिंग फॉर्म्ड ओवर हियर, क्लियर। सो दिस इज हैपनिंग इन द प्रेजेंस ऑफ दिस बेस बेटा, क्लियर। सो और आपका यहां से वाटर निकल रहा है, तो वन प्रोडक्ट इज दिस वन बेटा, और इसका इसके साथ प्रोडक्ट अब लिखना है हमें, तो ये कैसे होगा बेटा, CH3 C1OCH3 बेटा, क्लियर, प्लस CH3 C1OCH3 हियर। सो ये क्या देगा बेटा, अब मान लिया एक जो आपका मैकेनिज्म, जैसे हमने किया कि एक अनायन दे रहा है आपका, एक आपका मॉलिक्यूल अनायन देगा, और अनायन कहां अटैक करेगा, इस कार्बन के ऊपर, इस देख ले, तो इस कार्बन के साथ पहले तो एक कार्बन के साथ जो भी कार्बन एटम्स हैं उनको मैं एज इट इज लिख रहा हूं पहले बेटा, क्लियर, और इसी के साथ OH, और इसी कार्बन के ऊपर ये आपका CH2 नेगेटिव आयन जो है, जो ये देगा बेटा, लेट्स से दिस इज गिविंग यू CH2 नेगेटिव CO CH3 बेटा, यू नो, सो अब बेटा ये जो आपका दिस मॉलिक्यूल विल गिव यू द
CH2 negative, so CH2 negative, बाकी as it is मैं लिख देता हूं as a whole, whatever molecule it is, that is a propanone beta. So this is beta hydroxy ketone again is getting formed over here. So दो products तो ये हो गए बेटा, एक product ये हो गया, दूसरा product ये हो गया, और तीसरा product बेटा इसका इसके साथ, clear? So let me write CH3 C double bond O H beta and another one CH3 C double bond O CH3. तो बेटा ये दोनों ही molecules में alpha acidic hydrogen है, ये भी alpha acidic hydrogen है, this is also having a alpha acidic hydrogen बेटा. तो एक केस में क्या करता हूं मैं, let's say this is giving you anion बेटा, suppose. तो ये anion कहां attack करेगा, इस carbon के ऊपर attack करेगा, let's say this is giving you anion बेटा, clear, this will attack over here, clear, यहां attack करेगा, तो ये product क्या देगा. So first of all ये इस molecule में as it is लिख लेता हूं, जैसे मैंने पहले बताया CH3 बेटा, CH3 and then it's a OH बेटा, फिर ये anion दे रहा है ना, तो this is your CH2 CHO, CH2 CHO. So this product is getting formed beta. लेकिन suppose अब let's say अब क्या है बेटा, next case में आपका जो anion है, और बेटा अब जो next case में मान लिया, अब ये anion ये दे रहा है बेटा, दूसरा product में इसी के साथ लिख रहा हूं, next product इसका बेटा. अब पहले मैंने anion ये लिया, अब ये anion ये दे रहा है suppose, so this will attack over here. So बेटा इसको मैं as it is लिख लेता हूं, CH3 COH and this OH which is attached to this one, और इस carbon के साथ ये वाला carbon यहां bond बनाएगा बेटा, so this is CH2, is that clear, C double bond O CH3, so this product is getting formed. So बेटा cross aldol condensation में ये चार products बन जाएंगे आपके, और these all are your beta hydroxy aldehydes or ketones. तो बेटा aldol condensation is nothing but aldol condensation क्या बेटा, ऐसे reactions जिनमें aldehydes और ketones के पास alpha hydrogens हैं, clear? So in the presence of some acid or base क्या देंगे, ये beta hydroxy aldehydes और ketones दे देंगे, which upon subsequent heating will give you unsaturated aldehydes and ketones, and that is a aldol condensation. ठीक है, और simple aldol condensation है, अगर same molecules के बीच में condensation हो रही है बेटा, तो simple condensation aldol condensation है, और different के case में हो रही है, तो that is a cross aldol condensation. So this is the example of your cross aldol condensation, जिसमें आपके ये चार different products बन रहे हैं बेटा, जिसको हमने one by one discuss किया. Hope students this is clear. Now बच्चों, Cannizzaro reaction. अभी हमने aldol condensation किया, उसमें essential condition थी कि alpha hydrogen आपके होने चाहिए aldehydes और ketones में. लेकिन बेटा Cannizzaro reaction जो है, that is given by the aldehydes which are not having alpha hydrogen. और जब हम उनको concentrated alkali के साथ treat करते हैं, और ये क्या हो सकता है, sodium hydroxide भी हो सकता है, potassium hydroxide भी हो सकता है बेटा, तो aldehydes जो हैं, they undergo the simultaneous oxidation and reduction. ठीक है, जब oxidation होगी बेटा aldehyde की, तो क्या देगा, carboxylic acid देगा, और reduction होगी तो क्या देगा, alcohol देगा. So बेटा this is a kind of your disproportionation reaction. ठीक है, और जिसमें क्या करता है, एक molecule जो है aldehyde का बेटा, that is reduced to the alcohols, और दूसरा molecule aldehyde का क्या होता है बेटा, oxidized होता है to the carboxylic acid salt बेटा. क्यों, क्योंकि हम NaOH यूज कर रहे हैं बेटा. अब मान लिया दिस इज अ फॉर्मल्डिहाइड बेटा, HCOH बेटा, HCHO मींस दैट इज अनदर मॉलिक्यूल ऑफ फॉर्मल्डिहाइड बेटा, दिस इज नॉट हैविंग योर अल्फा हाइड्रोजन, क्योंकि अल्फा कार्बन ही नहीं, तो अल्फा हाइड्रोजन कहां से होगा बेटा, तो कंसेंट्रेटेड NaOH के साथ ये क्या देगा हमें, दैट विल गिव यू दिस मेथेनॉल एंड सोडियम सॉल्ट ऑफ योर दिस क्या फॉर्मिक एसिड, और यू कैन से मेथेनोइक एसिड, दैट इज अ सोडियम मेथेनोइड इज द प्रोडक्ट ओवर हियर. सो बेटा दैट इज अ Cannizzaro रिएक्शन. लेकिन एसेंशियल कंडीशन फिर मैं रिपीट कर रहा हूं बेटा, दैट इज कि द एल्डिहाइड शुड नॉट हैव अल्फा हाइड्रोजन. सो इन द प्रेजेंस ऑफ कंसेंट्रेटेड बेस दैट विल गिव द क्या reduced and oxidized product beta, that so means we can say that is a kind of your disproportionation, that is a kind of disproportionation action.
सो बेटा सिंस ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक साथ हो रही है तो दैट इज अ काइंड ऑफ योर डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन. नाउ बेटा लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. दिस वो बेंजल्डिहाइड बेटा दैट इज ऑल्सो नॉट हैविंग योर अल्फा हाइड्रोजन. दिस वो अल्फा कार्बन यू नो. नाउ इस कार्बन के साथ कोई हाइड्रोजन नहीं है बेटा क्योंकि इस कार्बन के साथ फोर बॉन्ड्स हैं बेटा. तीन सिग्मा है एक पाई है. सो नाउ दो मॉलिक्यूल जब आपके क्या करेंगे कंसंट्रेटेड एनएच के साथ हमने इसको ट्रीट किया बेटा तो ये क्या देगा हमें दैट विल गिव यू द दिस बेंजाइल अल्कोहल. क्लियर. सो दिस इज रिड्यूस टू अल्कोहल एंड एज वेल एज योर सोडियम बेंजोएट. एंड बेटा दिस सोडियम बेंजोएट दैट इज यूज एज अ फूड प्रिजर्वेटिव बेटा. ऑलवेज रिमेंबर दिस इज यूज एज अ फूड प्रिजर्वेटिव. जो फूड को प्रिजर्व करने के लिए हम यूज करते हैं लेकिन ओके दिस इज नॉट द कंसर्न फॉर द टाइम बींग. लेकिन दिस इज गिविंग यू दिस सोडियम सॉल्ट ऑफ दिस बेंजोइक एसिड दैट इज ऑफ सोडियम बेंजोएट बेटा. क्लियर. सो हियर साइमल्टेनियस ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन इज टेकिंग प्लेस ऑफ यू दिस बेंजल्डिहाइड टू गिव यू दिस प्रोडक्ट. सो दिस इज काइंड ऑफ योर डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन एंड दैट इज ओ कैनी-जैरो रिएक्शन बेटा. एंड दिस इज दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन ऑफन आस्क्ड इन योर एग्जाम्स बेटा. नाउ बेटा नेक्स्ट इज ओ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है. बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है. इजी रिएक्शन है. क्लियर. इफ यू नो द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स देन इट इज वेरी इजी बेटा. ओके बेटा जो आपके एल्डिहाइड्स हैं कौन से एरोमेटिक और कीटोन्स हैं बेटा. एरोमेटिक एल्डिहाइड्स और कीटोन्स जो है बेटा दे अंडरगो द इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस. ठीक है. जिसमें क्या है आपका जो कार्बोनाइल ग्रुप है बेटा वो कैसे एक्ट करता है दैट एक्ट एज अ डीएक्टिवेटिंग ग्रुप. क्लियर. और वो क्या है दैट इज अ मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप बेटा. क्यों? क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है बेटा. तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो होगी दैट विल बी मोर एट द मेटा पोजिशन बेटा. सो इसको समझने के लिए बेटा बेटर है आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पहले देखें कि एल्डिहाइड्स के जो और कीटोन्स के जो आपके हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वो कैसे लिखते हैं बेटा. सो कोशिश करता हूं मैं भी बताने की बेटा. लेट्स सी अगर वक्त मिला. सो बेटा लेट्स सी दिस बेंजल्डिहाइड हियर. जब हम इसकी नाइट्रेशन कर रहे हैं बेटा. क्लियर. इन द प्रेजेंस ऑफ दिस सल्फ्यूरिक एसिड दिस नाइट्रेटिंग मिक्सचर बेटा. नाइट्रेटिंग मिक्सचर क्या है दैट इज अ मिक्सचर ऑफ योर नाइट्रिक एसिड एंड सल्फ्यूरिक एसिड बेटा. क्लियर. ये क्या देगा हमें इस टेम्परेचर पे बेटा दैट विल गिव यू द मेटा नाइट्रो बेंजल्डिहाइड बेटा. 1, 2, 3 नाइट्रो बेंजल्डिहाइड प्रोडक्ट इज गेटिंग फॉर्म्ड ओवर हियर. सो मींस ये जो आपका नाइट्रोनियम आयन है दैट इज ओ इलेक्ट्रोफाइल बेटा. क्लियर. सो इलेक्ट्रोफाइल कहां अटैक कर रहा है आपका मेटा पोजीशन पे क्योंकि मेटा पोजीशन पे आपकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या है ज्यादा है. नेक्स्ट बेटा यूजेस ऑफ द एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स. बच्चों ये जो आपका फॉर्मल्डिहाइड है दैट इज used to preserve yeah you can say it's 40% solution of the formaldehyde which is said to be your formalin jisko hum kya kehte hain formalin kehte hain beta or that is used to preserve the biological specimen in the laboratories beta. clear. jaise aapne schools mein dekha hoga jo aapke biological specimens hain they are preserved in the formalin beta and that formalin is nothing but that is a 40% solution of your this formaldehyde beta. और बेटा ये जो फॉर्मल्डिहाइड है दैट इज ऑल्सो यूज टू प्रिपेयर द बैकेलाइट. दिस बैकेलाइट इज द वन ऑफ द थर्मोस्टैटिक प्लास्टिक बेटा दैट इज यूज टू प्रिपेयर दैट इज यूज टू मेक द इलेक्ट्रिकल स्विचेस एटसेट्रा बेटा. एंड दैट इज द फिनोल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन बेटा. दिस बैकेलाइट इज अ फिनोल फॉर्मल्डिहाइड रेजिन एंड दैट इज ऑल्सो यूज टू प्रिपेयर द यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन बेटा. क्लियर. एंड अदर पॉलीमेरिक प्रोडक्ट्स. एंड नेक्स्ट बेटा जो आपका लेदर इंडस्ट्री में इसका यूज करते हैं फॉर टैनिंग द हाइड्स और दिस इज ऑल्सो यूज एज अ रिड्यूसिंग एजेंट बेटा. जब हम क्या करते हैं सिल्वरिंग करते हैं बेटा मिरर्स की जैसे हमने टॉलरेंस रिजेंट में भी किया बेटा. टॉलरेंस रिजेंट टेस्ट में भी हमने किया तो दिस इज वन ऑफ द एल्डिहाइड दैट विल ऑल्सो रिस्पॉन्ड टू दिस टॉलरेंस रिजेंट टेस्ट बेटा. और हम क्या करते हैं यूज इसका बेटा जस्ट टू डीकलराइज द बैड डाइस के लिए भी हम इसको यूज करते हैं. और दूसरा बेटा एस्टल्डिहाइड बेटा. एस्टल्डिहाइड जो है दैट इज यूज एज अ स्टार्टिंग मटेरियल इन द मैन्युफैक्चर ऑफ योर एस्टिक एसिड बेटा. एस्टिक एसिड हमें कैसे मिलेगा बेटा एस्टल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से मिल जाएगा बेटा. इथाइल एस्टेट को बनाने के लिए यूज करेंगे हम. विनाइल एस्टेट बनाने के लिए यूज करेंगे या फिर पॉलीमर्स और ड्रग्स को बनाने के लिए भी हम इसका यूज करते हैं बेटा.
और इट इज ऑल्सो यूज्ड इन सिल्वरिंग ऑफ द मिरर्स. दिस एस्टरडिहाइड इज ऑल्सो यूज्ड इन सिल्वरिंग ऑफ द मिरर्स बेटा. एंड बेटा दिस एस्टरडिहाइड इज यूज्ड टू मेक द पैरल्डिहाइड एंड दैट इज योर साइक्लिक प्राइमर बेटा. That is a cyclic trimer of the esterdehyde and that is used as a medicine beta. And this medicine is used as a kya? Hypnotic beta. Pyraldehyde jo hai, that is used as a medicine beta, which is a cyclic trimer of the esterdehyde and that is used as a hypnotic. Now next is a benzaldehyde beta. Benzaldehyde, you know, that is having your almond smell beta. Clear? Almond-like smell, you know. So this benzaldehyde is used in perfumery industry beta and in the dye industry mein use karte hain hum isko. Or this benzaldehyde is used in the manufacturing of the dyes like malachite green, clear? Or widely it is used as a starting material to manufacture the organic compounds like your beta benzoin is there. Benzoin condensation mein hum iska use karte hain beta. तो बेंजोइन की फॉर्मेशन के लिए इसको हम यूज करते हैं. सिनेमिक एसिड हमने बनाना है या फिर बेंजोइल क्लोराइड हमने बनाना, तो हम बेंजाल्डिहाइड का यूज करते हैं. सो थैंक यू, होप दिस इज ऑल क्लियर बेटा. होप यू हैव एंजॉयड द टुडेज लेक्चर. सो कीप सब्सक्राइबिंग, कीप कमेंटिंग, कीप लाइकिंग माई वीडियोज, डू सब्सक्राइब माई चैनल. सो थैंक यू वंस अगेन.